दोस्तों, दुनिया में हर दिन के हर समय हमारी चारों ओर इर्द गिर्द मंडराते हुए क्या ही शब्दों को सुनते हैं और इस हर शब्दों या आवाज हर किसी चीज के अलग अलग पहचान होती है। चाहे किसी चीज का टकराना, गिरना या आपके बातें करना, हर कुछ ना देखकर भी उस चीज के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं केवल आवाजों के द्वारा। मतलब हम हर शब्द के गुंजाइश को पहचान पाने में खुद से कितनी वाकिफ है। बट यहाँ सवाल बदल जाते हैं जब हम अंतरिक्ष या यूनिवर्स की बात करते हैं। क्या ब्रह्मांड की सच्चाई में कोई आवाज होगा? अगर होगा भी तो वो किस टाइप के, या उस आवाजों को सुनने में कैसा लगता होगा, जो कि हम में से हर कोई ना तो कभी पेश में गाया या ना तो कभी जा पाएंगे। मतलब एक तरह से हम यूनिवर्स की आवाजों से वाकिफ नहीं है। आखिर इस अंतरिक्ष की आवाजों के रहस्यों में इतनी खास क्या है? तो हेलो गाइस, मैं हूँ शिव प्रसाद। आज की इस नई एपिसोड में जानते हैं साउंड असल में क्या होती है और ब्रह्मांड के अनसुलझे जैसे रियल विचित्रमय आवाजों के बारे में। दोस्तों, शुरू करने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आते हैं तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए हर एपिसोड में साइंस और एजुकेशन रिलेटेड इंटरेस्टिंग फैक्ट। साउंड दरअसल हमारी दुनिया में आवाज कई तरह की या कई इल्यूशन की होती है। हमारी धरती पर हम जो शब्दों को सुन पाते वो केवल कुछ ही मात्र। जिन शब्दों के फ्रीक्वेंसी लाइट होती है उसे हम कानों में ऑब्जर्व कर पाते। बट इसके अलावा और कुछ ऐसी शब्द होती है जिसे हम इनविजिबल साउंड कह सकते। मतलब वो आवाजें वास्तव में होने पर भी हम उसे किसी भी तरह कैप्चर नहीं कर सकते, इनफैक्ट बिना किसी टेक्निकल इक्विपमेंट के अलावा। तो अंतरिक्ष के इस विचित्र सफर में आगे बढ़ने से पहले हम एक छोटी सी एक्सप्लेन द्वारा जान लेते हैं आवाज या साउंड असल में क्या होती है। बेसिकली हम जानते हैं ये आवाजें किसी भी चीज से उत्पन्न हो सकती है, पर आखिर वो किस कारण से, जो कि इसके एकमात्र वजह होती है कंपन या वाइब्रेशन। मस्ट भी एक कोई जोक नहीं। इनफैक्ट आप हम हर किसी को बात करना हो, किसी चीज के टकराना, गिरना, धमाका, मैग्नेटिक तरंगों सारा कुछ को शब्दों में परिवर्तन करती है वाइब्रेशन। हो सके ये आपको विश्वास ना हो कि वाइब्रेशन से शब्दों की उत्पन्न होती है। आखिर ऐसा कैसे? एग्जाम्पल, एक गिटार, उसमें कैसे अन्य किस्म की म्यूजिकल नोट निकलती है, जो कि यहाँ एक तारों की उलझन से वाइब्रेशन की निर्माण होती है और इसके गुंजाइश से उत्पन्न होती है सुरीली साउंड। ये वाइब्रेशन चीजों के टकराना या उलझने के अलावा भी ब्रह्मांड में कई तरह से उत्पन्न हो सकती है। आपको एक बात समझना चाहिए कि वाइब्रेशन के अलावा साउंड के पैदा होना इम्पॉसिबल। बट यहाँ हम और ज़्यादा कुछ विस्तार से बात ना करके अंतरिक्ष के इन विचित्र रहस्यजनक आवाज़ों को परख लेते हैं। ऐसे में शायद आप सोच रहे होंगे अंतरिक्ष में कोई ऐसी आवाज़ें होगी जो आपको सुनाई दे, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये आवाज़ें विभिन्न प्रकार से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के रूप में मौजूद होती है, बट इसे हम उतनी आसानी से सुन नहीं सकते। हर तरह की टेक्नोलॉजी इक्विपमेंट के द्वारा ब्रह्मांड के हर ऑब्जेक्ट के चुंबकीय क्षेत्रों से विजुअल लिया जाते हैं और फिर उस विजुअलाइजेशन को शब्दों या ध्वनि की तरंगों में कन्वर्ट किया जाते हैं। अब हम यहाँ देखते हैं अंतरिक्ष के इन साउंड हमारी सोच से कितने डिफरेंट। तो हो सके हेडफोन पहन लीजिए, सफर करते हैं अंतरिक्ष के अनसुलझी सी विचित्र रहस्यजनक साउंड की ओर। जमीन पर हमारी इर्द गिर्द चारों ओर कई तरह की जो आवाजें संचालित होती है, जब आप अंतरिक्ष से पृथ्वी के रियल आवाज को सुनेंगे तो सूरज की रियल आवाज, बुध ग्रह की आवाज, शुक्र ग्रह की आवाज, मंगल ग्रह की आवाज, बृहस्पति ग्रह की आवाज, शनि ग्रह की आवाज,
यूरेनस ग्रह की आवाज़। नेपच्यून ग्रह की आवाज़। प्लूटो उपग्रह की आवाज़। चंद्रमा की आवाज़। ब्लैक होल की आवाज़। सुपरनोवा की आवाज़। गैलेक्सी की आवाज़। क्लस्टर की आवाज़। डीप बेस की आवाज़। हाइपरपेस की आवाज़। ब्रह्मांड की आवाज़। वायेजर 1 डिटेक्ट एलियन सिग्नल की आवाज़। ये है यूनिवर्स के सबसे अनोखे अनसुलझी सी विचित्र रहस्यजनक आवाज़। तो दोस्तों, साउंड असल में क्या है और अंतरिक्ष के इन रहस्यजनक आवाज़ों के ऊपर ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम लाते हैं हर एपिसोड में साइंस और एजुकेशन रिलेटेड इंटरेस्टिंग फैक्ट। तो जय हिंद, आपके दोस्त शिव प्रसाद।